Now, welcome my dear student in the e-learning classes of St. Michael's Academy. Today, I am going to start a new chapter, that is the mensuration. And regarding mensuration, I would like to say that most of the questions that in the mensuration is based upon formula. And this one you will find that comparatively easier than the deduction of geometry. Because mensuration you have studied in lower classes, class 6, 7 se jahan par aap एरिया और वॉल्यूम पढ़ते थे उसी को पढ़ना है और फॉर योर फर्स्ट टॉपिक दैट इज सर्कल सर्कल चैप्टर में हम कुछ नई चीजों को हम लोग पढ़ेंगे द फर्स्ट आई वुड लाइक टू गिव यू द बेसिक कॉन्सेप्ट एंड फार्मूला आई विल स्टार्ट विद द टॉपिक व्हिच यू हैव स्टडीड अबाउट सर्कल नाउ इफ आई आस्क हाउ यू डिफाइन सर्कल एनीवन रेज योर हैंड एंड से हाउ यू डिफाइन दिस तो हम सर्कल को कैसे डिफाइन करोगे आप बताओ बोलो सर्कल का डेफिनेशन आप लोग नहीं बता सकते हैं सर्कल पढ़े हैं ना हैव यू स्टडीड सर्कल जस्ट नाउ यू सेड दैट आई हैव ऑलरेडी स्टडीड द मेंसुरेशन चैप्टर दिस इज द बेसिक कॉन्सेप्ट सर्कल सर्कल का डेफिनेशन बताइए कोई बच्चा इट इज अ टू डायमेंशनल फिगर हैविंग अ रेडियस कुछ तो आप व्हाट्स योर नेम सेजल सर्कल यू कैन डिफाइन दैट सेट ऑफ अ पॉइंट सेट ऑफ कर्व पॉइंट्स सेट ऑफ कर्व पॉइंट्स व्हिच आर एट इक्वी डिस्टेंस फ्रॉम अ फिक्स्ड पॉइंट दिस फिक्स्ड पॉइंट इज नोन एज सेंटर दीज आर द सेट ऑफ पॉइंट्स मींस इट्स सर्कमफेरेंस इज द सेट ऑफ कर्व पॉइंट्स which are at equidistance from a center of fixed point. Then that defines the circle. Now, how do you define circle? That is set of curve point, set of enclosed curve point. Better, set of enclosed curve point, which are at a constant distance from a center or from a fixed point is defined as circle. Have you got it? That कैसे define करेंगे? Set of enclosed curve points which are at equidistant from a fixed point and this fixed point is known as center of the circle okay now come to the formula what is the formula of area of circle pi r now coming to this point pi what do you understand by this term pi What do you understand by this term pi? Pi से आप क्या समझते हैं? Okay, then that will give me an idea to take a math activity for you. Pi is the simplest ratio between the circumference to the diameter of a circle. Circumference to the diameter of a circle and its nearest value is 22/7 or 3.14. So if anyone asks you further what you understand by the term pi, that pi is the simplest ratio between the circumference to the diameter of a circle. What does it mean? If you take a thread of 22 centimeter, एक रस्सी ले लीजिए छोटा सा धागा 22 सेंटीमीटर का एंड यू जस्ट कन्वर्टेड इट इन द फॉर्म ऑफ ए सर्कल व्हाट विल बी इट्स डायमीटर 7 सेंटीमीटर इफ इट बिकम 44 सेंटीमीटर देन इट विल बिकम 14 सेंटीमीटर वेरी गुड इफ इट बिकम 66 सेंटीमीटर देन द डायमीटर बिकम इफ इट बिकम 11 सेंटीमीटर देन इट विल बिकम दिस इज द फिक्स्ड रेशियो आइदर यू विल मेजर द सर्कमफेरेंस ऑफ आवर अर्थ or the circumference of a coin the ratio of the circumference to the diameter is constant fixed and this
ratio of the circumference to the diameter of a circle is known as pi, and it was discovered by a mathematician Aryabhatta. इसको इसके विषय में आप लोग पढ़े होंगे, ठीक है? तो इसके विषय में कल एक मैथ्स एक्टिविटी आपको करवाऊंगा, and I suggest you all will bring one सीडी अरेंज कर सकते हैं। पुराना सीडी घर में होगा आपके पास, घर में पुराना सीडी रखे होंगे ना, सीडी समझते हैं ना, जो एक सीडी लेकर आइए। अगर सीडी उपलब्ध नहीं है आपके घर में, सीडी कैसे, तो एक सर्कल काट कर लाइए। तो मैं ये मैथ्स एक्टिविटी कराऊंगा, क्या कहलाना है ध्रुव जी, यू हैव टू ब्रिंग वन सीडी थ्रेड स्केल, वन सीडी थ्रेड एंड स्केल। वन स्टूडेंट विल ब्रिंग टू सीडी, वन फॉर मी दैट आई एम डेमोंस्ट्रेट, और थ्रेड जरूर लेकर आइएगा। तो टुमारो आई विल प्रूव दिस द वैल्यू ऑफ पाई बाय अ मैथ्स एक्टिविटी। नाउ फर्दर, now understood what is pi, what is circle. After that we are knowing that what is the definition of radius and what is the definition of diameter. What is the definition of radius? What is the definition of radius? Class 10th students, you are not knowing the definition of radius. Very good. The line segment joining the center to any point of the circumference is known as radius, and radius of a circle is same. Kabhi change nahi hota. What is the definition of diameter? Longest chord of a circle is known as diameter. What is the definition of a chord? Chord. Any line touching a plane, line touching the circumference of a circle, 2 point. The line segment joining two distinct point on the circumference is known as chord, and the longest chord that pass through the center of the circle is known as diameter. Now, बच्चों एक चीज़ जान लो, आप मैथ्स बनाना सीख गए 10th class, but if you don't have that basic concept which I am now going to taking, then these all are useless for you. मान लीजिए आप कहीं भी जा रहे हैं, किसी ने सर्कल का डेफिनेशन पूछ दिया, रेडियस का डेफिनेशन पूछ दिया आपके इंटरव्यू में, एंड यू आर बिकमिंग मम एंड यू आर एबल टू सॉल्व सर्टेन डिफिकल्ट क्वेश्चन ऑफ आर डी शर्मा, बट यू डोंट हैव दैट डेफिनेशन इन योर माइंड, देन हाउ कैन यू एक्सप्रेस योरसेल्फ अबाउट योर नॉलेज इफेक्टिवली. The very first you should have that basic concept of any topic. Only then you will find that, and after that you find that everything will become very familiar, very convenient and easy for you. आगे बढ़ते हैं बच्चों. What is the formula of circumference? Two pi r, or pi into d. Why? Because diameter of, what is the relation between diameter and radius of a circle? Raise your hand and say, what is the relation between diameter to the radius of a circle? Only Sejal is giving the answer. What about the other students? You don't have that knowledge, or you don't, you are afraid of saying anything. Dar lagta hai bolne mein aap logon ko. Kyunki ye simple question hai, iska answer bahut bacche jante honge. Diameter is twice the radius of a circle, of a particular circle. अब चलिए जिन टर्म को हमको पढ़ना है इस क्लास में, ठीक है ना? Suppose I shed this region, I take two different radius and I shed this region. Then we have studied this one in class 8. इस region को क्या बोलते हैं? Sector. Now define that this term sector. Sector को define कीजिए. This is the problem. You are knowing that this shaded region is sector, but you don't have the words to express this term. The sector is a region of a circle bounded by two radius and included
R. This AB is known as R. You like the definition? That sector is the region of a circle bounded by two radii and included R. R को कैसे define करोगे बच्चों? Part of the circumference. Part of the circumference is known as R. अब देखिए इसका एरिया क्या होता है? एरिया ऑफ सेक्टर इज इक्वल टू पाई आर स्क्वायर थीटा अपॉन 360. दिस थीटा इज नोन एज सेंटर एंगल. दिस थीटा इज नोन एज सेंटर एंगल. अब ये फार्मूला कैसे आया आप पूछिएगा? यहां से आया पाई आर स्क्वायर से, बिकॉज एरिया ऑफ द सर्कल इज इक्वल टू पाई आर स्क्वायर. सो व्हाट एंगल हैज बीन मेड अराउंड ए पॉइंट 360 degree. That is known as complete angle. So the area around, the area around 360 degree is equal to pi r square. What? Area around 1 degree, unitary method, equilibrium se kya ho jayega? Pi r square upon 360 degree. So whatever may be the angle, suppose this angle is theta. So what will be the area for any particular angle? Let it be 45 degree, 60 degree, 90 degree, 80 degree. So that is equal to pi r square theta upon 360 degree. Now I have come to know that how this formula has come. अभी समझ में आया आपको? अच्छा अब देखिए इसका एक और formula होता है. ये figure जो आप देख रहे हैं, ये figure geometry में आपको किस figure की याद दिलाता है? इस तरह का फिगर अगर आपके पास है तो ये इसका चेहरा किस ज्योमेट्रिकल फिगर से मिलता है? एंगल से. और याद करो और वो ये जो ये बाउंडेड फिगर है किसकी तरह दिखता है? कौन बोला ट्रायंगल? वेरी गुड, चढ़ जाओ. क्या नाम बेटा? ये किसकी तरह दिख रहा है? ट्रायंगल की तरह. अभी आप क्लास 10 में लास्ट चैप्टर पढ़िएगा, टैंजेंट चैप्टर पढ़िएगा. देन द रेडियस ऑफ ए सर्कल इज 90 डिग्री एंगल एट द पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट ऑन ए टैंजेंट. इन दोनों को हम 90 डिग्री मान लेते हैं, ठीक है? किसकी तरह दिख रहा है ये? ट्रायंगल की तरह. एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है बच्चों? 1/2 * बेस * अब ये अगर 90 डिग्री बना रहा है टैंजेंट पर तो आर क्या हो जाएगा हमारा? बेस हो जाएगा. आर क्या हो जाएगा हमारा? बेस हो जाएगा. हाइट क्या हो जाएगा हमारा? रेडियस हो जाएगा. आर यू गेटिंग दिस पॉइंट? सो वन मोर फॉर्मूला फॉर द एरिया ऑफ सेक्टर, दैट एरिया ऑफ सेक्टर इज इक्वल टू 1/2 l * r. दिस l एक्ट एज द बेस ऑफ द ट्रायंगल, r एक्ट एज द height of the triangle. Why height of the triangle? Because radius is perpendicular at point of contact on tangent. अब देखिए ये दोनों किसका एरिया हो गया बच्चों? सेक्टर का. इन दोनों से हम इसका एरिया फाइंड आउट कर सकते हैं. लेंथ ऑफ आर्क का क्या लिखेंगे? सिंस l into r upon 2 is equal to pi r square theta upon 360. अब यहां से देखिए एल क्या हो जाएगा हमारा? पाई आर स्क्वायर थीटा अपॉन 360 डिग्री. ये आर इधर मल्टीप्लाई कर रहा है तो क्या होगा? इधर आके डिवाइड करेगा. और टू इधर मल्टीप्लाई कर रहा है तो क्या करेगा? तो एल क्या हो जाएगा हमारा? पाई आर, ये आर से आर स्क्वायर कट गया तब पाई आर थीटा और टू से 360 कट गया तो क्या हो जाएगा? 180. Now we have derived one more formula, that this is the formula for the length of arc. This is the first formula, this is the second formula. Have you got it? अब एक और चीज हम लोगों को पढ़ना है. आप इधर आ जाइए, इस बच्चे के पास आ जाइए.
इसको क्या बोलते हैं बच्चों? अब बैठ जाइए, क्या बोलते हैं? सेगमेंट बोलते हैं। तो व्हाट इज दैट, हाउ कैन यू डिफाइन दिस सेगमेंट? सेगमेंट को कैसे डिफाइन करेंगे? बिल्कुल एरिया बाउंडेड बाई ए कॉर्ड एंड इंक्लूडेड आर्क। हमेशा इंक्लूडेड वर्ड यूज करना, नहीं तो इधर वाला हो जाएगा, समझ गए ना? सर्कल का वो भाग जो एक कॉर्ड से और उससे जुड़े हुए आर्क से बना हुआ हो, उसको क्या बोलेंगे? सेगमेंट बोलेंगे। द रीजन ऑफ ए सर्कल, रीजन ऑफ ए सर्कल बाउंडेड बाय अ कॉर्ड एंड इंक्लूडेड आर। ये एल हो गया और ये हमारा कॉर्ड हो गया, ठीक है? इसका एरिया कैसे निकालेंगे, क्योंकि इस पर बहुत सारे क्वेश्चन है। दैट इज द एरिया ऑफ सेक्टर माइनस एरिया ऑफ ट्रायंगल। यू गॉट इट? So, there is no particular formula, direct formula for area of segment. The area of segment kya ho jayega hamara bachcho? Area of segment is equal to area of sector minus area of triangle. Ab is par baat karenge, is par thoda sa gaur karna hai. That in class 10 syllabus, these triangles are of three types depending on the center angle. These triangles are of three types, based on center angle. We are looking at types of triangle for segment. Theta. A होगा theta is equal to 60 degree. Then theta is equal to 120 degree and आपके जो क्वेश्चन होंगे उसमें सेंटर एंगल ही होंगे 60 डिग्री 120 डिग्री और 90 डिग्री। अब चलते हैं हम 90 डिग्री पर। सबसे पहले सबसे आसान यही होगा, जैसे मान लीजिए 90 डिग्री हो गया हमारा, सिंस इट्स 90 डिग्री तो ये रेडियस हो गया और ये हमारा क्या हो गया? रेडियस हो गया और ये ट्रायंगल हो गया। तो 90 डिग्री के एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या हो जाएगा? 1 अपॉन 2 इनटू बेस इनटू हाइट, द बेस भी रेडियस और हाइट भी रेडियस। तो यहां एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या हो जाएगा हमारा? r स्क्वायर अपॉन 2 और 1 अपॉन 2 इनटू r इनटू r, ठीक है? अब आते हैं यहां पर, जब हमारा सेंटर एंगल क्या हो, ये मान लीजिए 60 डिग्री, ये क्या हमारा 60 डिग्री हो गया, ए ए हो गया और ये बी, ठीक है? अब देखो व्हाट इज द रिलेशन बिटवीन ओ ए एंड ओ बी? दे आर इक्वल। इफ ओ ए इज इक्वल टू ए बी, सो दिस टू एंगल्स आर आल्सो इक्वल, एंगल ए इज इक्वल टू एंगल बी। तो इसको अगर x मान लोगे तो ये भी क्या हो जाएगा हमारा? x हो जाएगा। तो x plus x plus 60 degree is equal to 180 degree. So 2x is equal to 120 degree. So x is equal to 60 degree. So if each angle of a triangle is 60 degree, which type of triangle is it? Kaisa triangle? Which means if the central angle of a triangle of a sector is 60 degree, then which type of triangle is it? Equilateral triangle. Very good. So if it is equilateral triangle, then what will be its area? Root 3 by 2 root 3 upon 4 side square. Side square. Side kya ho jayega? Radius square. ये आ रहे हैं कैसा हो जाएगा? हो जाएगा बच्चों? Have you got this thing or not? अब आते हैं इस पर। अब मान लीजिए आपका एंगल कितना हो गया हमारा? 120 डिग्री हो गया। ये कितना हमारा? 120 डिग्री। थोड़ा सा इसमें आपको मैं उस सब चीजों को डिस्कस करूंगा, हाइट एंड डिस्टेंस जो आप नहीं पढ़ सकते, ठीक है? इसका भी एरिया आप देखेंगे इतना ही आएगा, 3/4
आर स्क्वायर। अब कैसे आता है, बस दो मिनट का समय दीजिए। दिस इज एंगल 120 डिग्री, दिस टू साइड्स आर इक्वल, सो 120 प्लस एक्स प्लस एक्स 180, 2x is equal to 180 minus 20, 60 degree, ये कितना हो जाएगा हमारा, क्या हो जाएगा हमारा 30 degree। अब इस ट्रायंगल को थोड़ा हम अलग करके यहाँ बनाते हैं, देखो ये एंगल कितना हो गया हमारा 30, ये पूरा एंगल 120 था, ये कितना हो गया हमारा 60 degree, ये कितना हमारा 90 degree है। अच्छा हमारे पास दिया हुआ है द वैल्यू ऑफ दिस वन इज इक्वल टू आर, ठीक है। अब 30 डिग्री के लिए ये हमारा क्या हो गया, परपेंडिकुलर हो गया, ट्रिगोनोमेट्रिक कितना तो पढ़ चुके होंगे, ये हो गया हमारा बी, ये क्या हो गया हमारा एच। तो विच टी रेशियो हैव द रिलेशन बिटवीन पी एंड एच, साइन वैल्यू, तो साइन 30 डिग्री इज इक्वल टू पी अपॉन एच, साइन 30 डिग्री का वैल्यू क्या होगा, वेरी गुड 1/2, पी हमको निकालना है जो हाइट हो गया पैनल का, ये पी पी वन हम जो ये हाइट हो जाएगा, पी हमको निकालना है एच कितना दिया हुआ है, एच आर, वेरी गुड। तो पी क्या हो जाएगा हमारा, पी इक्वल टू आर यानी पी इक्वल टू आर टू। तो ये इस ट्रायंगल का क्या हो गया, ये हाइट हो गया, क्या हो गया हाइट, एल्टीट्यूड हो गया, क्या हो गया बच्चों हाइट हो गया, हमारा क्या हो गया हाइट ऑफ द ट्राइंगल हो गया। अच्छा अब हमको बेस निकालना है, इसको निकालेगा ये तो बी और एच में किसका रिलेशन होता है आपको बताओ, कॉस में, तो कॉस 30 डिग्री इज इक्वल टू बी अपॉन एच, कॉस 30 डिग्री कितना हो गया मतलब 3 अपॉन 2, बी हमको निकालना है, एच कितना दिया हुआ है आर दिया हुआ है, या ना। अब इसे 2b कितना हो गया हमारा √3 r, b कितना हो जाएगा 3/3 r/2। तो इस ट्रायंगल की क्या वैल्यू निकला db का, तो ab कितना हो जाएगा उसका डबल हो जाएगा, तब हमारा ab कितना हो जाएगा हमारा 2 × √3 r/2, यानी कितना हो गया √3 r। ट्रायंगल का बेस कितना हो गया बच्चों, हाइट कितना हुआ r/2, तो एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या हो जाएगा हमारा 1/2 बेस, एरिया ऑफ ट्रायंगल इज इक्वल टू ½ × base × height, यानी कि हाफ बेस कितना हो गया √3 r, और ये कितना हो जाएगा हमारा r/2। अब इसको मल्टीप्लाई कीजिए क्या आ जाएगा √3/4 r स्क्वायर। अब आपको इस माथा पच्ची में नहीं पढ़ना है, ठीक है ना। अब आपको केवल एकदम सिंपल याद रखना है कि द सेंट्रल एंगल इज 120 डिग्री और सेंट्रल एंगल इज 60 डिग्री, व्हाट इज द एरिया ऑफ ट्रायंगल √3/4 r स्क्वायर। इस सेंट्रल इस दो सेंट्रल एंगल के लिए 60 डिग्री एंड फॉर 120 डिग्री एंड फॉर 90 डिग्री आर स्क्वायर अपॉन 2। सो दिस इज द बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ योर फर्स्ट टॉपिक इन मेंसुरेशन व्हिच इज रिलेटेड टू एरिया ऑफ सेक्टर एंड एरिया ऑफ सेगमेंट। आफ्टर दैट आई विल टेक सम क्वेश्चंस फ्रॉम दिस वन, ओके, प्लीज नोट इट डाउन, ट्राई टू अंडरस्टैंड एंड ग्रैप दिस वन, इट विल हेल्प यू टू सॉल्व मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन विदाउट एनी डिफिकल्टीज, ओके, थैंक यू वेरी मच।